नन्हा हाथी चला टहलने, सुबह सुबह वो निकला टहलने। धीरे धीरे कदम बढ़ाता, सूंड हिलाकर गाना गाता। अचानक देखा रंगीन आसमान, इंद्रधनुष था कितना महान। लाल, पीला, नीला, हरा। हाथी बोला था, वाह कितना सारा। कूद पड़ा वो खुशी में झूम, करने लगा वो धूम धूम। तितली आई उड़ती उड़ती, हाथी संग वो नाची झटपट। बादल बोला आज खेलें, बूंदें गिरने लगी मचले। हाथी हंसा मस्ती छाई, बारिश में उसने धूम मचाई। फिर थक कर वो बैठ गया, मीठे सपनों में खो गया।